अरे बस बस भैया रहने दो, तुमसे नहीं निकलेगी अब ट्रॉली में रोली। हटो, हमारा है। क्या बोले? 4 टायर क्या लग गए, तुम हमी को ज्ञान बताने आ गए? टोचन किंग नाम है हमारा, अच्छो को पेल डाला हमने। अरे तुमने पेला होगा किसी को, अब तो नाइट्रोजन किंग हम ही है। ये टायर दिख रहे हैं? तू गया बेटा, अब तू गया, देख तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे। अब बस बहुत हुआ। अगर अब तूने भैया के खिलाफ एक भी शब्द बोला ना तो ऐसी लात पड़ेगी कि इन 10 टायरों के साथ सीधा हरियाणा के बाहर गिरेगा। अबे बकर बकर बंद करो ना तो जो टोचन किंग दोनों